क्या होगा अगर आप एक कार इंजन सुपर बाइक में फिट कर दें? यस, आपने सही सुना। होंडा सिविक का V8 इंजन एक सुपर बाइक में। डिजाइन, एंगेजिंग और क्रिएटिविटी का कॉम्बिनेशन। इसे बनाया गया एक बीस्ट ऑन 2 व्हील्स। कार का पावर बाइक के फ्रेम में पॉसिबल है, पर क्या ये सेफ है? बात तो सही है। इंजन स्वैप का आइडिया थोड़ा रिस्क, लेकिन एड्रेनलिन सीकर्स के लिए एक ड्रीम। कार इंजन सुपर बाइक इंजीनियरिंग लिमिट्स को पुश करते हुए कुछ भी हो सकता है।